हेलो गाइस, वेलकम बैक ऐसा स्क्वायर पैक चैनल। और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं HP गेमिंग कीबोर्ड की, जो मॉडल है K500F। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, ये रहा हमारे पास कीबोर्ड। करेंगे इसके अनबॉक्सिंग और करेंगे कुछ बातें। चलिए करते हैं इसे। सबसे पहले हम ओपन एंड सबसे पहले हमें मिल जाता है कीबोर्ड देखने के लिए। सबसे पहले इसमें कुछ पेपर वर्क्स जो है, वारंटी कार्ड एंड कुछ यूजर मैनुअल, जो आप इसे पढ़कर कीबोर्ड को कंट्रोल कर सकते हैं। इन्हें साइड करते हैं और ये कुछ और है नहीं, सब वारंटी कार्ड वर्ड्स हैं। तो गाइस, ये रहा हमारे पास गेमिंग कीबोर्ड जो आता है HP की तरफ से। एंड ये रहा इसकी फर्स्ट लुक। USB कनेक्टिविटी, इसमें आपको 104 कीज़ देखने को मिलते हैं और इसमें आपको मल्टीपल फंक्शनैलिटी भी देखने को मिलती है, जैसे कि F1 F2 F3 ये सब फंक्शन प्लस F2 करेंगे तो आवाज़ मिनिमम होगी, एंड फंक्शन प्लस F3 करेंगे तो साउंड इंक्रीज होगी। और इसमें आपको 104 कीज़ देखने को मिलते हैं और इसमें मल्टीपल फंक्शनैलिटी बटन्स भी हैं, जो कि अगर मैं आपको बताऊं, फंक्शन प्लस F2 से आवाज़ साउंड मिनिमम होती है एंड फंक्शन प्लस F3 से साउंड मैक्सिमम होती है। अगर और इसमें आपको RGB भी लाइट देखने को मिलती है। RGB लाइट अभी मैं आपको चेक कराता हूँ। इसमें हम वीडियो से कनेक्ट करेंगे। तो आप ये देख सकते हैं RGB लाइट के साथ, और ये ऐसे कुछ है RGB जो आप इसे और ब्राइट कर सकते हैं। फंक्शन प्लस पेज डाउन को दबा के इससे लाइट बंद हो जाती है एंड फंक्शन पेज अप से लाइट पूरी डार्क हो जाती है। और बेनिफिट आपको इसमें ये मिलेगा, जैसे ये लेटर्स हैं जो लिखे हुए अल्फ़ाबेट्स, इनके अंदर भी आपको लाइट्स देखने को मिल रही है, जैसे J है, H है। इससे क्या होता है, जैसे कि आप अंधेरे में काम कर रहे हैं, अपना वर्क कर रहे हैं, तो फिर उससे आपको देखने में और भी ज़्यादा आसानी होगी। तो ये इसका एक बेनिफिट है। और ये जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये एक मैग्नेटिक कीबोर्ड है, लेकिन फील देगा आपको पूरी मैकेनिकल कीबोर्ड की। और अभी मैं आपको लाइट बंद करके दिखाता हूँ और देखते हैं कैसा लगता है अंधेरे। ये देखिए अंधेरे में, ये देखिए कैसा लग रहा है डार्क लाइट में। और आप आराम से रात में काम कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने पहले ही बताया था, लाइट इन बटन के अंदर भी है। ये देखो, बहुत ही बढ़िया लग रहा है मुझे तो। आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट में बताना है ना। ये कुछ और आपको ये अराउंड 1100 एंड 1200 के आसपास आपको ये कीबोर्ड मिल जाता है। आप इसे अमेज़ोन से, फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हैं, मैं लिंक प्रोवाइड करवा दूँगा। और आपको कैसा लगा, आपके कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड कैसा लगा, आप कमेंट में बता सकते हैं। और बस, और अब मैं भी ये कीबोर्ड अपनी गेमिंग में यूज़ करने वाला हूँ, आप भी कर सकते हैं। बस ये था आज की वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और मिलेंगे आपसे हम एक नई वीडियो में। जब तक के लिए बाय, जय हिंद।